आप में से लगभग सभी लोगों ने कभी ना कभी भूकंप के झटके तो जरूर महसूस किए होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये भूकंप कहाँ से और क्यों आते हैं? दरअसल धरती के अंदर टोटल 7 प्लेट्स होती हैं, जो कि 24 घंटे घूमती रहती है और इन प्लेटों को टेक्टोनिक प्लेट्स कहा जाता है। जब ये प्लेट्स आपस में बार बार टकराती हैं, तो इससे बहुत ज्यादा दबाव बनता है, जिसकी वजह से ये प्लेट्स टूटने लगती हैं। ऐसे में काफी लार्ज अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है, जो एक वाइब्रेशन की फॉर्म में ऊपर की ओर बढ़ती है, जिस वजह से भूकंप की सिचुएशन पैदा होती है। और यही रीजन है जिसकी वजह से हमें भूकंप के झटके महसूस होते हैं।